साफ आता है बना रहा वीडियो पूरा चलो आराम से और नजदीक के लिए ना और आगे जा तो साफ आए नहीं जो मत कर नजदीक ले आप सही हमारे ये चीज़ आएगा ना अभी घुमाते रहो आराम से एक बार ऊपर ही जाइए घूमाइए एक बार लाइन नीचे ले फिर ऊपर फिर नीचे से पूरा जाता है एक टाइम एक टाइम पूरा जाता है क्या है सोनू था वो ना 1000 वाले लिया भाई वो तो सब MI थे MI इधर से ले इधर सम्मान वाला अच्छा है नया हीरो के भी रहा है कितना फायदा जितना लाभ के नीचे कर रहे हैं उतना सारा है इधर ले लिया कोने पर देखो बना के ना वीडियो भेजना पड़ेगा लाइट जलाती हाँ आप सही है आप एक लाइन से बहुत अब एक लाइन आप साफ आएगा हाँ आप कीजिए रहा है हाँ बढ़िया इसमें बढ़िया है कि तीनों ही लाइट जल रहा है साफ आ लगे ना लाइट जल रहा है साफ आ लगे कम साफ होता जाओ बहुत ध्यान लग 260 पसंद Beep.
PDF उसको भेज देना, इसको बेसमेंट वाला आगे खूब ज़्यादा ले लेना है, उधर को ले ले। हाँ पूरा नीचे तक ले जा। अब देखा सा, अब देखा लाइट बंद करा था करिया ही देखा उसके बाद एकदम सही आ साफ पूरा क्लियर लेना अंदर वाला। खार ले एक खार ले एक खार ले एक खार एक खार ले ले एक खार ले ले एक ये पूरा सेट ले लिया था, ले लिया पूरा लाइन लेना, ऐसे लेता नजदीक ना पूरा आ जाए, पूरा पूरा ले पूरा का। अच्छा बेड ले ले, चश्मा ले ले, फिर आगे सामान ले लेना। 20 मिनट की वीडियो बनाना, तो फोटो का पे भेजना है बाहर, तब देख। है एड्रेस पूरा देख लेना है, एड्रेस डाल के यूट्यूब पे लिखे। हाँ। बाहर में ले लेना सारे। ये लगा वो ले लिए एक चलो सारा साफ आओ। ऊपर वाले में ये यहाँ सीधे तो पूरा ले अगर बेल्ट उधर ही सजा इधर ही ले तो दुकान के ऊपर पे ही लेना बोर्ड का आ जाए। आठ मिनट हो गए 8 मिनट पूरा ले मस्त हाँ ले इसका ले दिया मोटिया हाँ ले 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 आगे नहीं जा जल्द आगा पहले आवाज़ देखना सीधा बोलना आगा चलो का